मिस्टर राजीव रंजन जी, आपका कॉल आ रहा है, प्लीज अपना कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर राजीव रंजन, आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है, प्लीज अपना कॉल उठा लीजिए। राजीव रंजन जी, आपसे किसी को बहुत ही अर्जेंट काम पड़ गया है, प्लीज अपना कॉल जल्द से जल्द रिसीव कर लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर राजीव रंजन, आपका कॉल का घंटे बहुत ही देर से बज रहा है, प्लीज अपना कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा।